So friends, let's deal with the complementary angle. This is the new concept of our chapter, angles and pair of angles. So what are the complementary angles? The complementary angles are the angles whose sum is equal to 90 degrees. Means what? If sum of the measures of two angles is 90 degrees, then the angles are said to be complementary angles of each other. Suppose here angle ABC, its measure is 50 degrees, and one more angle, that is angle PQR, it is measured 40 degrees. Then in this condition, measure of angle ABC plus measure of angle PQR is equals to 50 plus 40, that gives you 90 degrees. Hence, when sum of the measure of two angles is 90 degrees, then the given angles are said to be complementary of each other. Means here, angle ABC and angle PQR are complementary of each other. Okay, here I can draw here the figure. If suppose this one is 50 and is measured 50 degree, and the another one angle, suppose this one is angle PQR and it is measured 40 degrees. This is PQR. Okay, here in this condition, when sum of the given angle is 90 degrees, then both the angles are said to be complementary of each other. The given angle may be separate, distinct, or adjacent of each other, maybe, because here I have drawn here the distinct two angles. In this next figure, this is the 90 degree angle, and if I draw a ray common to these two angle, here we are getting two adjacent angle. Because of this common ray, we are getting this one angle and this one angle separate. Okay, so if the angles are distinct or adjacent, maybe adjacent also, in both the condition their sum must be equal to 90 degrees. If suppose this angle is A, B, C and C, B, D. If suppose A, B, C is measured, measure of angle A, B, C is, suppose it is 30 degree, and measure of angle C, B, D is measured 60 degree. In this both condition, the angles ABC and CBD are said to be complementary of each other because their sum is equals to 90 degree. That's why. Okay, so this was all about the complementary angle. Let us solve the practice set 16.
what is given in the practice set 60. The first question of practice set 60. The measures of some of the angles are given below. Write the measure of their complementary angle. Write the measures of complementary angles of the following angles. Okay, the first one is given here, 40 degree. Okay. While writing the solution of this question, we have to consider that let X be the complementary angle of 40 degree. 40 डिग्री का एंगल x ये कॉम्प्लीमेंट्री है. अगर ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं तो हम ये ज़रूर लिख सकते हैं कि x डिग्री प्लस 40 डिग्री इज इक्वल्स टू 90 डिग्री, बिकॉज कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का एडिशन 90 डिग्री होता है. अब 40 बोथ साइड 40 माइनस अगर कर देंगे हम तो क्या मिलेगा हमको, सब्ट्रैक्टिंग 40 फ्रॉम बोथ साइड, x प्लस 40 माइनस 40 इज इक्वल्स टू एज इट इज 90 माइनस 40. अभी x प्लस 40 एज इट इज है, ये 90 भी एज इट है, लेकिन हमने बोथ साइड से 40 माइनस कर दिया क्योंकि यहाँ 40 प्लस में है. अगर प्लस में रहा तो सब्ट्रैक्ट करना. ओके, तो ये 40 प्लस के और 40 माइनस के कट हो जाएंगे, ओनली रहेगा x. अब 90 में से 40 रह गया, 50 रहेगा. तो x का मेजरमेंट कितना रहेगा, 50 डिग्री. हेंस कॉम्प्लीमेंट्री ऑफ 40 डिग्री इज इक्वल्स टू x डिग्री. हमने इसको x कंसिडर किया, दैट इज मेजर 50 डिग्री, राइट. दिस इज द एंगल which is complementary to 40 degree. इस तरह से हमें बाकी के क्वेश्चन सॉल्व करना है. आंसर लिखते समय ऐसे ही लिखेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल और कॉम्प्लीमेंट्री ऑफ 40 डिग्री इज 50 डिग्री. फिर यहाँ एक्स कंसिडर न करते हुए सिंपली इज 50 डिग्री ऐसा लिखेंगे तो भी चलेगा. ओके, ठीक है. नेक्स्ट वन, इंस्टेड ऑफ 40 the next one angle is given here 63 degree. फिर से वही कंसिडर करना है. लेट द मेजर ऑफ द कॉम्प्लीमेंट्री of 63 be x degree. Hence x degree plus 63 degree is equals to 90 degree. अब both side अब क्या करेंगे, 63 minus कर देंगे. Okay, तो x degree, अभी degree लिखने की ज़रूरत नहीं है, सब degree है, इसलिए 63 माइनस 63 इज इक्वल्स टू 90 माइनस 63. अब ये 63 कट हो जाएगा, ओनली रहेगा x रहेगा, ठीक है. अब 90 में से 63 गए, कितना रहेगा, 27. ओके, हेंस x डिग्री विल बी
27 डिग्री। हेंस लास्ट में आंसर लिखते समय क्या लिखेंगे, हेंस द कॉम्प्लीमेंट्री ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ऑफ 63 डिग्री इज 27 डिग्री। इस तरह से आपको बाकी के क्वेश्चंस सॉल्व करना है। दिस इज द सिंपल वन, वी हैव टू फॉलो ऑल द स्टेप्स सिमिलर, सिर्फ आपको यहाँ पर नंबर बदलेगा। थर्ड वन में 45 है, फिफ्थ वन में 55 है, फोर्थ वन में 55 है, फिफ्थ वन 20 डिग्री, सिक्स्थ वन 90 डिग्री। अब 90 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होगा, जबकि दोनों का एडिशन अगर 90 डिग्री रहा और गिवन एंगल अगर 90 डिग्री रहा, तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा। दिस वन इज द फिफ्थ सिक्स्थ वन क्वेश्चन, अब वही स्टेप रहेंगे, सिर्फ आपको क्या करना पड़ेगा, इंस्टेड ऑफ 63 जस्ट राइट डाउन 90 डिग्री। अब बोथ साइड 90 सबट्रैक करना पड़ेगा, अब 90 प्लस के 90 माइनस के ये भी कट हो जाएगा, ओनली एक्स रहेगा। अब 90 में से 90 गए कितना रहेगा, यस दैट इज जीरो, तो एक्स का मेजरमेंट कितना रहेगा, जीरो। हेंस द कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ऑफ 90 डिग्री इज 0 डिग्री। यह है लास्ट का। तो इस तरह से बाकी के फोर्थ थर्ड और फिफ्थ वन क्वेश्चन आपको करना है, ठीक है। नाउ इफ इंस्टेड ऑफ द नंबर, इफ अ लेटर इज गिवन, देन व्हाट यू हैव टू कंसीडर हियर, इन द सेम वे we have to follow the steps। अब ये सेवेंथ वन जो क्वेश्चन है उसमें x डिग्री दिया है, x डिग्री। अब x डिग्री दिया है तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री हम क्या कंसिडर करेंगे, ऑलरेडी x डिग्री दिया है, लेट द मेजर ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ऑफ x डिग्री बी y डिग्री कंसीडर करेंगे हम। अब तो x प्लस y कितना रहेगा, 90 रहेगा, राइट। अब सब्ट्रैक्ट करना है तो क्या सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, जब नंबर्स थे तब हमने क्या सब्ट्रैक्ट किया, नंबर को सब्ट्रैक्ट किया बोथ साइड। अब यहाँ गिवन एंगल x है तो x का कॉम्प्लीमेंट्री अगर हमको फाइंड आउट करना है तो x को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, इसलिए बोथ साइड सब्ट्रैक्टिंग x। नाइन्टी में से भी x को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो x माइनस x कट हो जाएगा, ओनली रहेगा y डिग्री। तो y डिग्री कितना रहेगा, 90 माइनस x डिग्री, राइट। तो ये रहेगा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ऑफ x डिग्री इज नथिंग बट 90 माइनस x डिग्री, ठीक है। इस तरह से हम जब लेटर कंसीडर करेंगे तब उसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल एक लेटर कंसीडर करके इस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन इज देयर, द सेकेंड वन क्वेश्चन ऑफ प्रैक्टिस सेट 60। व्हाट इज देयर इन दिस सेकेंड क्वेश्चन, इन द सेकेंड क्वेश्चन y माइनस 20 एंड y प्लस 20, y माइनस 20 दिस वन इज द एंगल एंड y प्लस 30 दिस इज द अनदर वन एंगल।
Some of the measure of complementary angle are given here. Find the measure of each angle. अब ये एक दूसरे के complementary है, फिर भी हमें इसको इनका measurement क्या है वो find out करना है. Actual measurement कितना degree है वो हमें find out करना है. अगर ये एक दूसरे के complementary है तो हम क्या लिख सकते हैं, if the given angles are complementary of each other, then angle y minus 20 degree and y plus 30 is there, are of each other. Hence मैं क्या लिख सकता हूँ, y minus 20 plus y plus 30 they must be equals to 90 degree, क्योंकि वो एक दूसरे के complementary angle है. तो अब ये bracket solve करेंगे, bracket छोड़ देंगे, यहाँ पर multiplication किसी का भी नहीं है. y minus 20 plus y plus 30 this equals to 90. y plus का और ये y plus का हो, ये बन जाता है 2y. अब 30 और ये 20, 30 plus के है और 20 minus के है, तो 30 और 20 इनका subtraction होगा, 30 में से 20 गए 10 रहेंगे. अब 10 को बड़ा number है 30, 30 का sign है plus, तो इसलिए 10 को plus sign रहेगा equals to 90. ओके okay? अब ये 10 ये साइड से हमें रिड्यूस करना है, तो क्या करेंगे, हम 10 सबट्रैक्ट करेंगे बोथ साइड से, तो क्या मिलेगा आपको, 2y plus 10 minus 10 is equals to 90 minus 10. ये भी इधर से भी 10 minus, ये 10 10 कट हो जाएगा, ओनली 2y रहेगा. अब 90 में से 10 गए 80 रहेगा, तो y का वैल्यू कितना रहेगा, 80 को 2 से डिवाइड करना पड़ेगा, यहाँ 2 मल्टीप्लीकेशन में है, 2 से डिवाइड करने के बाद आपको 80 by 2 दिट गिव्स यू 40 degree. तो y का वैल्यू हमें मिल रहा है 40. y का वैल्यू अगर 40 है तो एक एंगल आपका गिवन क्या है, गिवन एंगल्स आर y minus 20 degree. What will be this? Y का वैल्यू अगर 40 है तो y minus 20 degree will be 40 minus 20 degree. This will be equals to 20 degree. तो एक एंगल रहेगा 20 degree. तो दूसरा क्या रहेगा, दूसरा है y plus 30 degree. तो ये रहेगा 40 plus 30 degree. 40 plus 30 कितना है, ये रहेगा 70 degree. तो एक एंगल रहेगा 20 degree और दूसरा एंगल रहेगा 70 degree. और लास्ट में आंसर लिखते समय क्या लिखेंगे, आंसर लिखते समय स्टेटमेंट लिखेंगे कि द मेजर ऑफ एंगल्स आर 20 degree एंड 70 डिग्री रेस्पेक्टिवली. ओके, एक पहला एंगल जो रहेगा 20 डिग्री, दैट इज y माइनस 20 जिसको हमने कंसीडर किया, दूसरा एंगल रहेगा 70 डिग्री, दैट इज y प्लस 30. ये स्टेटमेंट में लिखना है और इस प्रॉब्लम को पूरा करना है. ठीक है, नाउ लेट अस लर्न अबाउट द सप्लीमेंट्री एंगल. व्हाट आर द सप्लीमेंट्री एंगल, just we have learned the complementary angle, now we are learning supplementary angles. अब जिस तरह से complementary angles का addition 90 degree था, उसी तरह से supplementary angle का addition होता है. अब सप्लीमेंट्री एंगल का एडिशन कितना होगा, सप्लीमेंट्री एंगल का एडिशन होता है 180 डिग्री.
When two angles are said to be supplementary angle, the two angles are said to be supplementary angle if sum of their measure is 180 degree. Both the angles may be distinct or may be adjacent of each other. Adjacent इस तरह से रह सकते हैं. This is the straight angle. Okay. Now, in this condition, they may be adjacent of each other. Suppose this one is 110 degree, and this one is 70 degree. If I may give the names A, B, C, D. Okay. Now, suppose this one is the distinct, the separate angle. And its measure is given 130 degree. And the another one angle is also there, which is separate and measured 50 degree. P, Q, R, L, M, N. Here in this both figure, the figure number 1 and figure number 2, the angles are supplementary of each other because their sum is equals to 180 degree. Here measure of angle ABC is equals to 110 and measure of angle CBD is equals to 70 degree. अब जब इनका प्लस कितना होगा, इनका प्लस होगा 180 डिग्री. दैट्स व्हाई बोथ द एंगल्स आर एंगल ए बी सी एंड एंगल सी बी डी आर 180 degree of each other. उसी तरह से यहां फिगर नंबर 2 में मेजर ऑफ एंगल पी क्यू आर वो है 130 डिग्री और मेजर ऑफ एंगल एल एम एन वो है 70 डिग्री. अब इन दोनों का प्लस किए, सॉरी दिस इज 50 डिग्री, अब दोनों का प्लस किए तो कितना होगा, 180 डिग्री होगा. इसलिए एंगल पी क्यू आर और एंगल एल एम एन आर 180 degree angles. ओके अब इस पे डिपेंडिंग प्रैक्टिस सेट 17 है, वो अगले वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे. सो अप टू दिस वीडियो दिस इंफॉर्मेशन इज इनफ. सो लेट अस सॉल्व द प्रैक्टिस सेट 17 इन आवर नेक्स्ट वीडियो. सो टिल देन हैव अ नाइस डे. गुड बाय.